तो हम देख सकते हैं अभी यहाँ कहलगांव रेलवे स्टेशन में हूँ और हम सभी यहाँ पे जा रहे हैं सुल्तानगंज के लिए। और मेरे पीछे ट्रेन आ रही है, यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ पैसेंजर जो है साहिबगंज जाने के लिए ट्रेन आ चुकी है प्लेटफॉर्म पे। और यहाँ पे काफ़ी भीड़ है, देख सकते हैं यहाँ पे लोग लगातार यहाँ पे भीड़ है क्योंकि ये साहिबगंज जाएगी। लेकिन आप सभी यहाँ पे अभी भागलपुर जाएंगे तो इस ट्रेन पे नहीं चढ़ने वाले हैं। काफ़ी ट्रेन में भी भीड़ है और पटरी पे भी यहाँ पे भीड़ है। सुल्तानगंज पहुंच चुके हैं लगभग 7:30 बजे। देख सकते हैं यहाँ आते काफ़ी भीड़ खत्म हो गया था। तो दोस्तों यह वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें।